नमस्कार भाइयों बहनों। वैसे तो कई तरह के बुखार चल रहे हैं, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, लेकिन मैं आज आपको हर प्रकार के बुखार की एक ऐसी घरेलू नुस्खा बताना चाहती हूँ जिससे आप 6 घंटे में हर प्रकार का बुखार उतार सकते हैं। इसमें हमको गायत्री मंत्र का उपयोग करना है और एक स्केच पेन लेना है इस तरह का, आप मार्कर भी ले सकते हैं, और एक पैरासीटामोल की गोली इस तरह की, एक जग पानी, करीब 1.5 लीटर पानी आपको लेना है। और पहले आपको क्या करना है, स्केच पेन खोल लेना है। मैं मार्कर उपयोग कर रही हूँ। इसको खोल के और आपको गायत्री मंत्र बोलना है। गायत्री मंत्र बोल के अपनी उंगलियों के उठे हुए भाग पे काले काली बिंदी लगानी है, गोल गोल इस तरह। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस तरह मंत्र बोल बोल के हर उंगली पे काली काली गोल गोल बिंदी इस तरह गहरी गहरी लगा लेनी है और गायत्री मंत्र बोलते रहना है। 10 उंगलियों पे 10 बार गायत्री मंत्र का उपयोग करके और इस तरह बिंदी लगा लें। बिंदी काली गहरी गोल होनी चाहिए और इस तरह 10 उंगलियों पे लगा लें। मैंने 5 उंगलियों पे लगाई है, आप 10 उंगलियों पे लगा लें इस तरह की बिंदी काली काली। और एक जग पानी, करीब 1.5 लीटर पानी गुनगुना करके अपने पास रख लें और एक गोली पैरासीटामोल की ले लें जिससे आपका शरीर तपेगा नहीं। वैसे इसमें किसी भी दवाई की जरूरत नहीं है, लेकिन ये गोली इसलिए दी जा रही है कि आपका शरीर तपे नहीं 6 घंटे तक, इसलिए फिर कोई गोली दवाई लेने की जरूरत नहीं है। आपका स्वतः ही बुखार उतर जाएगा और 6 घंटे बाद बिल्कुल आप अच्छा फील करेंगे। और आप ये ध्यान रखें, ये 6 घंटे में ये 1.5 लीटर पानी आपको पूरा पीना है, गुनगुना करके पूरा पानी पीना है। और बिंदी में पानी न लगाएं, हाथ न धोएं 6 घंटे तक। और चाहे भी कुछ भी करें, घूमें फिरें, कुछ भी खाएं पिएं, लेकिन ये पानी जरूर पीना है 6 घंटे में 1.5 लीटर। बस हो गया, आपका बुखार उतर गया। 6 घंटे में आपका बुखार छूमंतर हो जाएगा। थैंक यू, धन्यवाद। और एक बात का विशेष ध्यान रखें कि ये प्रक्रिया दिन में ही करनी है, क्योंकि गायत्री मंत्र सूर्य के प्रकाश से चलता है, इसलिए मॉर्निंग में ही बिंदी लगानी है। जैसे सूर्य उदय से 11 बजे तक अधिक से अधिक लगा लें। 5 घंटे 6 घंटे दिन रहना चाहिए, तभी बिंदी लगा लें। शाम को ये प्रक्रिया काम नहीं करेगी, इस बात का विशेष ध्यान रखें। थैंक यू, धन्यवाद। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, एक बार जरूर आजमाएं। धन्यवाद, थैंक यू।